लेटर टू गॉड, ईश्वर को एक पत्र, ए फुल फेथ इन गॉड, माने ईश्वर में पूर्ण विश्वास रखना। यह किसान अपूर्व विश्वास रखता था, पूर्ण विश्वास था उसे ईश्वर में कि हम ईश्वर के सहारे जिंदा है, ईश्वर ही हमारा पेट भर रहा है, ईश्वर में उसकी पूर्ण आस्था थे। ये फुल फेथ जिसको कहा जाता है। द हाउस, द ओनली वन इन द एंटायर वैली, सेट ऑन द क्रेस्ट ऑफ लो हिल, निचली पहाड़ी के ऊपर, हाई हिल नहीं, लो हिल, निचली पहाड़ी के ऊपर घाटी में मात्र एक घर, घाटी में मात्र अकेला एक घर है, दूसरा कोई घर नहीं है घाटी में। From this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. इस घाटी की ऊंचाई से नदी को देखा जा सकता है, खेत की फसलों को देखा जा सकता है, खेत में फसलों में खिले हुए फूलों को देखा जा सकता है। The only thing the earth needed for a downpour at least is hour. अब अच्छी फसल पाने के लिए केवल एक चीज की जरूरत थी, एक हल्की सी वर्षा। Throughout the morning, Lencho, who knew his fields intimately, had done nothing else but seen the sky towards the northeast. सुबह से लेके शाम तक लेंचो अपनी फसल के लिए केवल आकाश की ओर देखा करता था कि शायद वर्षा की कुछ बूंदें गिर जाए और हमारी फसल तैयार हो जाए। तो उसकी आस लगी हुई थी बादलों की तरफ। उत्तरी पूर्वी आकाश को वह बराबर देखा करता था। Now we are really going to get some water, woman. अब मैं थोड़ा पानी लेने जा रहा हूं, भोजन पकाने के लिए पानी की जरूरत है। The woman who was preparing supper replies, "Yes, God willing." जो महिला भोजन तैयार कर रही थी उसने उत्तर दिया, जी हाँ, भोजन तैयार होने वाला है। The older boys were working in the field. लेंचो के बड़े लड़के खेतों में काम कर रहे थे। While the smaller ones were playing near the house until the woman called to them all. और छोटा बच्चा जो घर के पास ही खेल रहा था, तब तक महिला आवाज देती है, कम फॉर डिनर, आओ नाश्ता कर लो। It was during the meal that, just as Lencho had predicted, big drops of rain began to fall. यह भोजन का समय था। जैसे ही लेंचो भोजन का मुंह में डाला, वर्षा की बड़ी बड़ी बूंदें जमीन पे गिरने लगी। In the northwest, huge mountain of cloud could be seen approaching. उत्तरी पूर्वी आसमान में घने बादल दिखाई दिए। The air was fresh and sweet. तेज और नम हवा भी बहने लगी। The man went out for other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body, and when he returned, he exclaimed. लेंचो बाहर निकल करके देखा
कि वर्षा हो रही है, खुशी के मारे समाया नहीं कि अब तो मेरी फसल जो है इस वर्षा से तैयार हो जाएगी। These are raindrops falling from the sky, they are new coins. लेंचो ने कहा कि जो वर्षा की बूंदें आकाश मंडल से गिर रही हैं, यह वर्षा की बूंदें नहीं बल्कि सिक्के हैं। The big drop are 10 cent pieces and little ones are 5. माने एक एक बूंदे 10 सेंटीमीटर, जो बड़ी बूंद 10 सेंटीमीटर की और छोटी बूंद 5 सेंटीमीटर की, इतनी बड़ी बड़ी बूंदें जो है वर्षा की गिर रही थी। तीसरा पैराग्राफ, with a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flowers dropped in a certain curtain of rain. अपने खेतों की ओर देख करके उसे ऐसा लगा कि उसकी फसल जो है वर्षा की चादर ओढ़ ली। उसको ऐसा महसूस हुआ कि उसकी फसल जो है वह माने वर्षा की एक चादर ओढ़ ली है। But suddenly a strong wind began to blow, and along with the rain, very large hailstones began to fall. लेकिन अचानक तेज हवा के साथ बर्फ के टुकड़े गिरने लगे। तेज हवा के साथ बर्फ के टुकड़े गिरने लगे। These truly did resemble new silver coins. एक चांदी के सिक्के इतने बड़े बड़े एक बर्फ के टुकड़े गिरने लगे। The boys exposing themselves to the rain ran out to collect the frozen pearl. बच्चे वर्षा में भीगते हुए मोतियों जैसे इन वर्षा बर्फ के टुकड़ों को बुनने लगे, उठा उठा करके लेके भागने लगे। It's really getting bad now, explained the man. उसने उत्तर दिया कि ये तो बहुत बुरा हुआ। लेंचो ने उत्तर दिया कि यह तो बहुत बुरा हुआ। I hope it passes quickly. मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि यह जल्दी समाप्त हो जाए। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि यह जल्दी समाप्त हो जाए। It did not pass quickly, लेकिन यह जल्दी समाप्त नहीं हुआ। For an hour the hail rained on the house, the garden, the hillside, the cornfield, and the whole valley. घंटों तक घाटी में, खेतों में, बगीचों में यह बर्फ गिरता ही रह गया घंटों तक। The field was white as if covered with salt. फसल इस प्रकार से ढक गई जिस प्रकार से कि मालूम होता था कि पूरे खेत में नमक जम गई। Not a leaf remained on the tree. वृक्ष में एक पत्तियां भी नहीं रह गई थी। The corn was totally destroyed. फसल पूरी तरह से नष्ट हो चुकी थी। The flowers were gone from the plant. किसी भी पौधे में फूल नहीं रह गए थे। लेंचो's soul was filled with sadness. लेंचो का हृदय दुख से भर गया। लेंचो का हृदय दुख से भर गया, इसलिए कि उसकी पूरी कमाई पे पानी फिर गया था। उसकी साल भर की कमाई, साल भर की फसल जो है वह नष्ट हो चुकी थी। When the storm had passed, जब तूफान समाप्त हो गया, he stood in the middle of the field and said to his sons. तब लेंचो अपने बीच खेत में खड़े होकर के